Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So आज का video है model answer discussion करने वाले हैं हम लोग financial accounting TY BCOM semester 5 का और इस model answer में मैं आपको सिर्फ objectives का proper answers बताऊंगा and you can check your answers accordingly. So चलो start करते हैं अपना video about the financial accounting TY BCOM Mumbai University का जो exam हुआ है semester 5 का उसका model answer. So question number 1A which was asked state whether the following statements are true or false any 10. तो आपको 12 true or false पूछे थे उसमें से आपको 10 solve करने थे तो accordingly answer कुछ इस तरीके से है. A debt equity ratio after buyback of shares should be maintained up to 2:1 as per legal requirement. So the answer for this is 2 because 2:1 is the standard debt equity ratio, compulsory 2:1 होना चाहिए. तो इसीलिए फर्स्ट का आंसर है 2. रिडक्शन इन द लाइबिलिटी इज डेबिटेड टू कैपिटल रिडक्शन अकाउंट, इसका आंसर है फॉल्स. तो लाइबिलिटी रिडक्शन अगर होगा तो वो डेबिट नहीं होगा, क्रेडिट होगा. इन्वेस्टमेंट अकाउंट इज गवर्न बाय अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 13, इसका भी आंसर है ट्रू. इन पर्सनल इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग डिविडेंड रिसीव्ड ऑन शेयर्स फॉर प्री एक्विजिशन पीरियड इज ट्रीटेड एज रेवेन्यू गेन, द आंसर इज फॉल्स. क्वेश्चन नंबर 5, गुडविल इज क्लासिफाइड एज फिक्स्ड असेट अंडर द कंपनीज एक्ट, इट्स ट्रू. एज पर CSR पॉलिसी इट इज मैंडेटरी फॉर सर्टन कंपनीज टू स्पेंड 5% ऑफ द एवरेज नेट प्रॉफिट ऑफ 3 इमीडिएटली प्रिसीडिंग फाइनेंशियल ईयर्स, इट इज नॉट कंपल्सरी, इट्स फॉल्स. लॉ हैज लीगल बाइंडिंग बट एथिक्स डू नॉट हैव अ बाइंडिंग नेचर, आंसर इज ट्रू. कंसोलिडेशन ऑफ शेयर्स रिजल्ट्स इन प्रॉफिट फॉर अ कंपनी, आंसर इज फॉल्स. इंटरेस्ट पेड इज डिस्क्लोज अंडर फिनांस कॉस्ट इन प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, आंसर इज ट्रू. फॉर अ कंपनी डिविडेंड पेड इज एन एक्सपेंस, द आंसर इज फॉल्स. कैपिटल रिडक्शन रिक्वायर्स कोर्ट सैंक्शन, आंसर इज ट्रू. पब्लिक डिपॉजिट्स इज अ सिक्योर्ड लोन, आंसर इज फॉल्स, इट्स अनसिक्योर्ड लोन. सो अगर आप कंपेयर करें ट्रू और फॉल्स को तो ट्रू और फॉल्स के आंसर कुछ इस तरीके से थे एंड ये एक फ्लो में जा रहा है. पहला आंसर ट्रू था, सेकंड फॉल्स, फिर ट्रू था, फिर फॉल्स, फिर ट्रू था, फिर फॉल्स, फिर ट्रू था, फिर से फॉल्स, फिर ट्रू था, फिर से फॉल्स, फिर ट्रू था, फिर से फॉल्स. तो ओवरऑल 12 में से आपके 6 ट्रू थे और 6 फॉल्स थे. तो ये कुछ इस फ्लो में था, ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स. तो बेसिकली इसमें बहुत स्टूडेंट्स को बेनिफिट भी मिल सकता है क्योंकि लिए कुछ स्टूडेंट्स ट्रू फॉल्स ऐसे सीक्वेंस में भी लिखते हैं, कुछ सिर्फ ट्रू लिखते हैं, कुछ सिर्फ फॉल्स लिखते हैं. बेसिकली आधे तो आपको राइट इसमें से मिल सकते हैं अगर आपने कुछ पॉइंट्स को डायरेक्टली विदाउट पढ़े लिखा होगा तो. Let us go to the second question, that is question number 1B. It's multiple choice and here you have only two options available. So bills receivable is shown under the dash in the balance sheet under the head trade receivables in the balance sheet. Internal reconstruction is done as per section dash of the Companies Act under section 66 of the Companies Act. Buyback of equity shares can be dash paid up shares. It is obviously fully paid up shares. X interest price includes dash only, cost only. The term ethics comes from the Greek word. Accounting standard board is constituted by ICAI. The premium received on sale of rights is credited to profit and loss account. A company cannot buy back more than dash of its own funds, 25% of its own funds. Reconstruction expenses are debited to capital reduction account. So 9 number we have completed. 10 number, the final accounts of companies are to be prepared in accordance with the provisions of Schedule 3 of Companies Act 2013. Arrears of preference dividend is shown under dash liabilities under contingent liabilities. Current investments are valued at cost or market price, whichever is lower. So here are the discussions of the objectives. So ye video apne friends ke sath share karo. Video acha laga to video ko like karo. वीडियो के नीचे अपने प्रेशर्स कमेंट करो एंड ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना ताकि वो भी अपने आंसर्स को अकॉर्डिंगली चेक कर सके. अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर फर्दर नोटिफिकेशंस. थैंक यू, मैं ऐसे वीडियो फ्यूचर में लाते रहता हूँ सो आपको अपना नोटिफिकेशन आते रहेगा. थैंक यू, हैव अ नाइस डे.